आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके फ़ोन में व्हाट्सएप ऑडियो या फिर व्हाट्सएप वॉइस कॉल करने पर साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम आ रही है या फिर आपको व्हाट्सएप वॉइस कॉल में आवाज़ नहीं आ रही है या फिर आपकी आवाज़ नहीं जा रही है, तो ये प्रॉब्लम ठीक कैसे करें। तो यहाँ पे इसके लिए आप व्हाट्सएप से बाहर आइए। उसके बाद आप अपने फ़ोन की सेटिंग्स ओपन करिए। सेटिंग्स ओपन करने के बाद नीचे आइए। नीचे आने के बाद यहाँ पे ऐप्स आएगा, इस पर क्लिक करिए। उसके बाद मैनेज ऐप्स आएगा या फिर ऐप मैनेजर आएगा या फिर ऐप मैनेजमेंट आएगा। तो इन तीनों में से किसी एक नाम से आपके फ़ोन में आ सकता है। तो यहाँ पे हमारे फ़ोन में मैनेज ऐप्स आ रहा है, तो इस पर क्लिक करिए और इसे ओपन करिए। अब इसे ओपन करने के बाद आपके फ़ोन के सारे ऐप आ रहे हैं। तो यहाँ पे आने के बाद नीचे आइए। नीचे आने पर यहाँ पे आएगा, नीचे स्क्रॉल करने पर कुछ इस तरीके से व्हाट्सएप, तो देख सकते हैं व्हाट्सएप आ रहा है। तो यहाँ पे आप व्हाट्सएप पे क्लिक करिए। उसके बाद ऐसा पेज आएगा। या फिर यहाँ पे आने का दूसरा तरीका है, व्हाट्सएप के आइकन पे 2 से 3 सेकंड प्रेस करिए। उसके बाद ऐप इन्फो आएगा, तो ऐप इन्फो पे क्लिक करिए। तो इस तरीके से यहाँ पे आप आ सकते हैं। यहाँ पे अब आने के बाद ऐसा पेज आएगा। तो नीचे आकर आएगा ऐप परमिशंस या फिर मैनेज परमिशन, तो इस पर क्लिक करिए। ऊपर आएगा अलाउड, नीचे आने पर आएगा नॉट अलाउड और यहाँ पे नॉट अलाउड में आएगा माइक्रोफोन, तो माइक्रोफोन पे क्लिक करिए। उसके बाद ऊपर आएगा ये अलाउ ओनली वाइल यूजिंग द ऐप, तो इस पर क्लिक करिए, इसे सेलेक्ट करिए। तो यहाँ पे अब ये माइक्रोफोन की परमिशन अलाउ करने के बाद बैक आइए और यहाँ से फिर से बैक आ जाइए। अब अपने फ़ोन में प्ले स्टोर ओपन करिए। ऊपर सर्च बार पे क्लिक करिए, व्हाट्सएप सर्च करिए। उसके बाद अब चेक करिए अगर व्हाट्सएप में कोई अपडेट आया है तो इसे अपडेट करिए। तो जैसे कि फ़िलहाल कोई अपडेट नहीं आया है, तो यहाँ से हम बाहर आएंगे। उसके बाद आप अपने फ़ोन को रीबूट या फिर रीस्टार्ट करिए, यानी कि बंद करके चालू करिए। और अब ये सारी सेटिंग्स अप्लाई करने के बाद चेक करिए आपकी व्हाट्सएप में ऑडियो कॉल में साउंड प्रॉब्लम ठीक हो चुकी है। तो इस तरीके से आप इस प्रॉब्लम को ठीक करें। वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।